रोनाल्डो और मेस्सी के घर जाते हैं। मेस्सी के घर पर प्रशिक्षण के बाद वे पहले गेमन खेलते हैं। अचानक ठंड हो जाती है और मेस्सी आग जला देते हैं। रोनाल्डो की घड़ी मेस के घर पर रहती है क्योंकि रात बहुत हो चुकी होती है। चिमनी में लगी आग काली और घर पर फैल जाती है। आग लग जाती है। मेस्सी घर से बाहर भागता है लेकिन रोनाल्डो अंदर ही रहता है। मेस्सी को समझ नहीं आता कि क्या करना है और वह आपसे मदद मांगता है। जो लोग चाहते हैं कि रोनाल्डो बच जाए वे सब्सक्राइब करें और लाइक करें। जो लोग नहीं चाहते कि रोनाल्डो बच जाए वे सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। 3, 2, 1 मेस्सी तुरंत एमबीपे को फोन करता है और मदद मांगता है। एमबीपे एक दमकल गाड़ी में आता है और आग बुझाता है। मेस्सी रोनाल्डो को आग से बाहर निकालता है और आपकी मदद के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता है।